गीला अदरक यानी फ्रेश जिंजर और सूखा अदरक यानी सौंठ या ड्राई जिंजर पाउडर किसे गीली खांसी में यूज़ करें और किसे सूखी खांसी में यूज़ करें। सिंपल सा लॉजिक है, जो वेट है फ्रेश जिंजर है वो गीली खांसी में, और जो ड्राई पाउडर है उसे ड्राई कफ में यानी सूखी खांसी में। रीज़न इसका ये है कि जो वेट होता है वो रुक्ष होता है, तो जो सिक्रीशंस हो रहे हैं, कफ निकल रहा है, वो उसको सुखाएगा, और जो ड्राई पाउडर होता है, सौंठ होता है, वो स्निग्ध होता है, तो वो जो कफ है ड्राई वाला उसको रिलीव करेगा। तो याद रखिएगा, वेट कफ में वेट वाला जिंजर शहद के साथ और ड्राई कफ में सूखा वाला पाउडर सौंठ पाउडर दूध में उबाल कर ऐसे उपयोग करें।